Hello, welcome back to my accountancy class, the master's work. Today's topic is dissolution of a partnership firm. And we are going to solve question number 21 of this chapter. Question number 21, Bhakti S. Grewal, addition 2020-21. Dear students, in very short I have written the question here. Here, in this question we can see that there are two partners, Anchal and Vichal, and they are sharing profits and losses in the ratio 3:5. Then you have been given the balance sheet on 31st March 2020. This balance sheet, in the asset side you can see land and building, rupees 4 lakh. In short, I have written land and building 4 lakh, machinery 3 lakh, debtors 2,22,000. Cash at bank 78,000, and the total is 10 lakh. In the liability side, capital you can see Archal 3 lakh, Vichal 5 lakh, total capital 8 lakh, creditors 1,79,000, EPF, Employees Provident Fund 21,000. Now, after this balance sheet, you have been given some adjustments about the realization of the assets and liabilities. Now, in the previous videos, I taught you the how to solve the question. First of all, we should read the last line of the question and draw the format. Read the last line. In this question, you have been asked, pass necessary journal entries for the dissolution of the firm. For this purpose, you should draw the format of journal. Now you have drawn the format of journal, date, particulars, journal folio, amount debit, amount credit, journal. It was the first step to read the last line and draw the format. Now the second step of the solution in this type of questions is the balance sheet. Balance sheet of the question. While we are talking about the balance sheet, you should see carefully. My dear students, this is the topic dissolution of a partnership firm. Means end. We are not going to run the business longer. Now we should close all the accounts which are open in the balance sheet, and you can see here, that is land and building, machinery, data. These are the three assets. You should close the accounts of these. Assets have the debit balances. When we close these balances, we credit them. So we credit these assets. Give a space of one line. Write two. Land and building account, two machinery account, two debtors account. We have credited these assets account to close their account. Amount 4 lakh. Machinery 3 lakh, debtors 2,20,000, 2,22,000. We have closed these accounts. Now we are going to open a temporary account, nominal account we can say, name realization account. So realization account should be debited here. Realization account debit with the total of these 4,789,922,000. Why we have opened the new account in the name of realization? Because after closing these assets account, we will sell them and we will realize some cash. That's why
we have opened the realization account. Next, if you see that we have closed these accounts, not in the balance sheet of the said side, only one account is open, cash account, that is cash. Next, we close the liabilities account also. Liabilities have the debit credit balances. To close them, we debit. So pass the generality, creditors account debit. Employees E, provident P, F, fund. Employees provident fund, fund account debit. To realization account. Simply you can write here, being the accounts closed or being the balances transferred to the realization account. This is a narration for both of these two journal entries. Same narration we can write, being the balances transferred to the realization account. Amount of creditor is 1,79,000 in the question you have been given. EPF 21,000. Now see here carefully, you have closed the land and building account, machinery account and debtor account. Now in the balance sheet you can see only bank account. In the same manner, we have closed the creditors account from the liability side and EPF. Only one account is open, capital account. Finally, you can see here only three accounts are open. That is the realization account to realize assets and liabilities. Second, capital account. Third, cash account. Now, only three accounts are open, realization account, capital account and the cash account. Whatever the adjustment is here, of the adjustments will be made only basis of the three accounts. All the journal entries will be passed with these three accounts only, realization, capital, cash and the accounting statement. Now, adjustment A, land and building realized, bank account debit, bank will increase to realization account. Bank account debit to realization account. Narration, being land and building realized. I repeat again, केवल three accounts खुले हुए रह गए हैं, realization account, capital account और bank account. अब कोई भी adjustment का treatment आपको करना है, कोई भी journal entry बनानी है, कोई भी कैसा भी accounting treatment करना है, इन थ्री अकाउंट्स के बेस पर भी होगा, ही होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा. यही आपस में डेबिट और क्रेडिट होकर एडजस्ट होंगे, मींस ये भी क्लोज हो जाएंगे. जैसे ही आपने लैंड एंड बिल्डिंग रियलाइज की तो बैंक बैलेंस इंक्रीज होगा. बैंक मींस असेट्स, असेट इंक्रीज डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट रिलेशन के थ्रू. अमाउंट 4,30,000. After that, read the B adjustment. Debtors realized rupees 2,25,000 with interest. कोई दिक्कत नहीं. आप तो देखिए आपका बैंक बैलेंस कितना इंक्रीज हो रहा है debtors realized करने से 2,25,000 and 1,000 recovered for bad debt. आपको कोई previous year में bad debts हुए होंगे, उनको भी अब recover कर लिया गया है 1,000. नेट इफेक्ट आप चेक करें, आपका बैंक बैलेंस इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, क्योंकि हमें थ्री अकाउंट्स के बेस पर जर्नल एंट्रीज बनानी है, रिलेशन, कैपिटल और बैंक. तो आपने देखा बैंक बैलेंस यहां बी एडजस्टमेंट में इंक्रीज हो रहा है, 25 का तो कैश ही आया और 1,000 बैड डेट के, तो बैंक बैलेंस इंक्रीज, तो बैंक अकाउंट डेबिट अमाउंट 2,26,000 टोटल करके आपने लिख दिया टू रियलाइजेशन अकाउंट. बीन द डेटर्स रियलाइज्ड, द पेमेंट रिसीव फ्रॉम डेटर्स
जनरेशन आप लिख सकते हैं बीइंग द पेमेंट रिसीव फ्रॉम डेटर्स. नेक्स्ट एसेसमेंट हम देखते हैं, सोल्ड अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट. फाइनली आप थ्री अकाउंट्स में चेक करें, रिलायंस कैपिटल बैंक, आपको मालूम पड़ा कि आपने अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट सेल करे तो बैंक बैलेंस बढ़ गया, डेबिट करना है. किसी पार्टनर की कैपिटल पर कोई फर्क नहीं पड़ता तो इसको हटा दें, तो बचा कौन सा, रियलाइजेशन. बैंक अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन. इन शॉर्ट आई हैव रिटन हियर बैंक अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट अमाउंट इन्वेस्टमेंट 25,000. आप इस तरीके से भी देख सकते हैं कि जब हमने असेट्स अकाउंट क्लोज करे तो रिलेशन को डेबिट किया, यानी रिलेशन अकाउंट के डेबिट साइड में आपने ये असेट्स लिखनी है. तो ये असेट्स रिलेशन के क्रेडिट साइड में रियलाइज होंगी. तो जब ये रियलाइज हुई, यानी बैंक से कैश आकर रियलाइज हुई, तो रिलेशन के क्रेडिट साइड में आपको मेंशन करना है, इसलिए रिलेशन अकाउंट यहां क्रेडिट हो रहा है. आप ये भी समझ सकते हैं. आफ्टर दैट डी एडजस्टमेंट Vichal took over machinery at rupees 2,80,000 for cash. Vichal एक पार्टनर है. पार्टनर कह रहे हैं ये मशीनरी हमें मुझे दे दो 2,80,000 में और कैश ले लो. तो ठीक है, फर्म में आपके पास कैश आ रहा है, फर्म तो वही एंटी बनाएगी बैंक अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट. बैंक अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट. इन नरेशन इन वेरी शॉर्ट यू विल राइट विचल टूक ओवर मशीनरी फॉर कैश रुपीज 2,80,000. इसके बाद ई एडजस्टमेंट 50% ऑफ क्रेडिटर्स वर पेड 4,000 लेस. तो क्रेडिटर्स चेक करें आप कितने के बैलेंस शीट में दिए हुए हैं. क्रेडिटर्स आपको थे अभी दिए थे, लेट मी चेक, आई हैव फ्रॉम हियर आई विल चेक इन द बुक. आपको क्रेडिटर्स इसमें दिए हुए थे 14,000 रुपीज के, 14 नहीं 1,79,000 रुपीज के. तो 1,79,000 के आपको क्रेडिटर्स दिए गए थे, उसने कहा है 50% ऑफ द क्रेडिटर्स. तो आपको वर्किंग नोट्स यही बता दें, 1,79,000 इसका 50% हाफ कर दें, 2 8s are 16, 2 9s are 2 5s are, बाकी बैलेंस बचेगा 50%. एडजस्टमेंट ध्यान से देखें, 50% ऑफ द क्रेडिटर्स वर पेड 4,000 लेस, मींस आपका बैंक बैलेंस जो कम हो रहा है ना, ये 4,000 लेस, यानी आपको एक तरीके से डिस्काउंट मिली है. तो पेमेंट जो हुआ 85,500 का पेमेंट हुआ, और बाकी क्रेडिटर्स के बारे में क्या कहा, एंड द रिमेनिंग क्रेडिटर्स वर पेड फुल अमाउंट. तो बचे कितने थे 1,950,000, यहां से कोई डिस्काउंट नहीं 8,950,000. तो टोटल अमाउंट आपका जो पे हुआ है क्रेडिटर्स का, एक तो ये और प्लस ये. फाइनली हम कह सकते हैं 1,79,000 के क्रेडिटर्स थे और 4,000 का डिस्काउंट हमें मिला. इस तरीके से आपने पेमेंट किया, तो पेमेंट करेंगे तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट होगा और आपका बैंक बैलेंस कम हो जाएगा. टू बैंक अकाउंट, बैंक कम होता है तो क्रेडिट करते हैं. ये वर्किंग नोट्स मैंने आपको बता दिया है क्रेडिटर्स के लिए, साथ के साथ नोट करते रहते हैं तो आसान पड़ता है समझना. नरेशन बीइंग द क्रेडिटर्स रियलाइज्ड, फालतू लिखने की कोई जरूरत नहीं है, बीइंग भी हटा दें, लिख दें पेमेंट टू क्रेडिटर्स 1,75,000. बैंक बैलेंस कम हो गया इसलिए हमने क्रेडिट किया इसको.
अब हमारे सारे असेट्स रिलाइज हो चुकी हैं, सारी लायबिलिटीज, केवल एक लायबिलिटी रह गई थी, उसकी कोई एडजस्टमेंट क्वेश्चन में नहीं दी, वो थी ईपीएफ, एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड। और ईपीएफ की जो अमाउंट थी आपके पास वो है 21,000। तो आप ईपीएफ का पेमेंट कर दें, रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, आपने पेमेंट किया ईपीएफ का, तो बैंक बैलेंस कम हो जाएगा, 21,000 था ईपीएफ एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड, तो बैंक बैलेंस कम कर दिया। अब आपने इन सभी जनरल ट्रांजेक्शन का ट्रीटमेंट कर दिया, आपके पास सॉल्यूशन है, आपने नोट किया होगा शुरू से अब तक का वीडियो में, जब आपने सॉल्यूशन नोट किया होगा तो जितनी भी बार रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट हुआ है उस डेबिट साइड का टोटल कीजिए, और जितनी भी बार क्रेडिट हुआ है रियलाइजेशन क्रेडिट का टोटल कीजिए, क्रेडिट का टोटल ज्यादा आया है डेबिट से, तो क्रेडिट के टोटल से रियलाइजेशन अकाउंट के क्रेडिट के टोटल से माइनस करें डेबिट का टोटल, प्रॉफिट निकल कर आएगा। और ये जो गेन हुआ है रियलाइजेशन के टाइम पर, ये गेन पार्टनर्स के प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। और एंट्री क्या बनेगी, रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट, ये रियलाइजेशन अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस था इसलिए गेन था, अकाउंट को डेबिट करके ये अकाउंट भी क्लोज हो गया, ये अकाउंट भी, और ये गेन आपका आया होगा 43,000। और आपने क्या करा, इस गेन को ट्रांसफर कर दिया आचल में और विचल की कैपिटल में ट्रांसफर कर दिया, आचल्स कैपिटल अकाउंट, विचल्स कैपिटल अकाउंट। नरेशन में बीइंग द गेन ऑन रियलाइजेशन ट्रांसफर टू आचल एंड विचल, इनका पीएसआर है 3:5 का, तो अमाउंट बनता है 16,125 और दूसरे का अमाउंट बनता है 26,875। आपने ये अलग से एंट्री बनाई है जो इस एडजस्टमेंट के बेस पर नहीं है, जितनी भी जर्नल एंट्रीज थी उसमें रिलेशन अकाउंट किया जो डेबिट हो रहा है जहां जहां उसका टोटल किया, क्रेडिट का टोटल किया, दोनों का डिफरेंस निकाला तो क्रेडिट का एक्स्ट्रा बैलेंस निकल कर आया, वो बैलेंस गेन कहलाया, और क्योंकि क्रेडिट बैलेंस है इसलिए रिलेशन को डेबिट कर दिया, अकाउंट क्लोज हो गया रिलेशन का भी, और ये गेन आपने ट्रांसफर कर दिया पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट बढ़ गए। अब आप देख सकते हैं केवल टू अकाउंट ओपन है, एक तो कैपिटल अकाउंट और बैंक अकाउंट, बाकी सारे अकाउंट्स क्लोज हो गए। आचल की कैपिटल थी 3,00,000, गेन मिला इसको 16,125। अब इनका भी पेमेंट कर देंगे तो एंट्री बनेगी आचल्स कैपिटल अकाउंट डेबिट विचल, विचल्स कैपिटल अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट, टू बैंक अकाउंट आपने इसका पेमेंट कर दिया। 3,00,000 आचल की पहले थी, 16,125 का इसको प्रॉफिट का हिस्सा मिला, तो टोटल इसको पेमेंट जो बनता है। और ऐसे ही विचल की कैपिटल 5,00,000, इसका गेन 5,26,875। आपने अब कैपिटल अकाउंट भी क्लोज कर दिए डेबिट करके, और बैंक अकाउंट भी अब क्लोज हो गया है, बैंक से आपने पेमेंट किया 8,43,000, तो इस तरीके से बैंक बैलेंस भी क्लोज। तो अब आपके ये डिसोल्यूशन का कॉन्सेप्ट था, मींस एंड ऑफ द पार्टनरशिप फॉर्म, और कोई भी इस तरीके से अकाउंट खुला हुआ नहीं रहा। आई होप दैट यू हैव गॉट द कॉन्सेप्ट एंड
If this video is purposeful for you, meaning fulfilling, give a thumbs up to like the video and subscribe the channel so that whenever I make the new video and upload it to you, you may have the first mover advantage on the basis of watching the video. Thanks. Have a nice day.